हाँ बेटा, बॉलिंग बॉलिंग सब बॉलिंग। चलो भाई देखो अपने क्या बॉलर को देखो। अबे साले आप बोल सकेगा नहीं सकेगा। हट साला, बॉलर चेंज करो। दिमाग खराब करके रख दिया एकदम से। साला जब तुमको खेलना नहीं आता तो बॉलर की गलती काहे दे रहे हो? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ये आउट है। हाँ, तारी बात।